Everyone ready, guys? Yeah. Good. बोले गंगा मैया की। So next rap is good. मजा आने वाला आप लोगों को इसमें। पैडलिंग अच्छी करना, एनीबॉडी कोई फॉल आउट होगा घबराना नहीं है, ठीक है? Satvik, you okay? चलो पैडल फॉरवर्ड मूव, चलाओ एक साथ। विनम्र भाई यार थोड़ा शरीर को हिलाओ आगे। तो भाई हिला ही नहीं रहा शरीर। अरे सर पैडल चलाओ ना यार, पैडल चलाओ। बाबा हल्का सा ड्रम आना जो बोलूंगा। बाबा रुक जा। पैडल फॉरवर्ड मूव, पैडल चलाओ एवरीवन, पैडल चलाओ आगे। मैडम पैडल चलाओ, डरो मत, कुछ नहीं होगा। पैडल स्टॉप। इधर लगाएं क्या? पैडल फॉरवर्ड, इसको बोलते यार पैडल तो फॉरवर्ड करो। वो तो साइड में चला गया राजपुर भाई। हाँ स्टॉप, थोड़ा फॉरवर्ड करो आप लोग, फॉरवर्ड करो, साइड चलना है। अरे चलाओ यार, थोड़ा शरीर में हिलाओ तो शरीर को। स्टॉप पैडल भाई यार, पैडल कैसे छोड़ दिया यार। स्टॉप पैडल। एक बंदा आगे उतरता बोर्ड के बाहर। लुक यार सब याद है तो। एवरीवन एंजॉय। कैसा रहा रैपिड? एक्सीलेंट। खोया नहीं है, चप्पू आ जाएगा।